ये जो मायूस मायूस लोग फिरते हैं ना और मायूस मायूस बातें करते हैं और ये जो कहते हैं कि मैं बड़ा थक गया हूँ और मैं बड़ा तंग आ गया हूँ और अब मुझे लगता है कि ये चीज़ें मेरे कंट्रोल में नहीं आएंगी और हजरत मैंने बड़ी कोशिश की, जो कदम आगे ले जाता हूँ वही मेरा पीछे होता है। और बाज़ कहते हैं जी मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, आखिर मैं ही सारी जिंदगी इस तरह क्यों हूँ, फलां जगह भी नाकाम हुआ, फलां जगह भी। ओ मेरे भाई, जिस तरह का इंसान गुमान करता है रब भी उसी तरह का मामला फरमाता है। तेरी तबीयत ही नहीं बन पा रही कि तू रहमत की तरफ मुतवज्जे हो, तेरा ख्याल ही नहीं बन पा रहा कि उसके करम और अता की तरफ तेरा ध्यान जाए। तूने अपने ऊपर मायूसियां पूरी तरह तारी कर ली है। बंदा मोमिन का